हाय दोस्त, मैं आपका दोस्त गोपाला। ये जो आप देख रहे हैं ये मोड़ेर, बुंदेलखंड में हम इसको मोड़ेर बोलते हैं। छोटी सी बाउंड्री होने के बाद ये बनाई जाती है जिसपे कि सारा पानी भी स्टोर किया जा सके। ये पानी भरने से क्या होता है कि उसको सीमेंट है आज से उसको अच्छी स्ट्रेंथ दी जाती है। तो इसलिए हम क्या करते हैं कि जैसे इसलिए बनता है तो इसको बाउंड्री बना के उसमें पानी बहुत सारा पड़ता है। थैंक यू।